ये देखो कहाँ से पानी गिर रहा है। हेलो गाइस, अब हम लोग जा रहे हैं डिडाउडी वाटरफॉल। चलो। छोटा सा शॉट। तो अभी हम लोग आकर पहुंच गए। हम लोग को जाना है नीचे, तो देखते हैं नीचे जाकर क्या होता है। क्या गर्मी है नीचे है या नहीं? हाई गर्मी बोल दो भाई, एक बार बोल दो, हाई गर्मी बोल दो। हाय भाई, अभी देखो डिमासा का व्यू। इसलिए तो मुझे डिमासा इतना पसंद है। क्या बोलूँ इसके ब्यूटी के बारे में, बोलना ही नहीं चाहता। आप लोग खुद ही समझ लो और व्यू देखो। व्यू देखते देखते एक छोटा सा लाइक भी कर देना, बहुत अच्छा लगेगा मुझे। नेक्स्ट वीडियो देने के लिए मुझे अच्छा फील हो। आप लोगों की एक लाइक से मेरा दिल बहल जाएगा। शॉट प्लीज़ एक लाइक कर देना। व्यू भाई, डिमासा का व्यू। वो अभी इतना नीचे आ गया है हम लोग, देखो क्या व्यू। अभी देखो हम लोग कितना नीचे आ गए और बहुत नीचे बाकी है जाना हम लोग को। ये देखो ये कितना बहुत नीचे बड़ा जाने पेड़ के लिए दिखाने बाकी वाले हूँ आप लोगों को। है। व्यू देखो थोड़ा। ये देखो इतना बड़ा पेड़ शायद ही अपने कभी देखा है। ओह गॉड, पेड़ के पास एक, ये देखो टॉयलेट भी है इधर ऊपर। ओहो, मिल गया मंजिल। इधर से नीचे नदी भी है, लेकिन उसमें जा नहीं सकता, मुश्किल है थोड़ा नदी में जाने के लिए। ओह, शायद जा सकते हैं, देखते हैं ट्राई करके क्या होता है। इधर थोड़ा बैठने का भी जगह है। जाते हैं, क्या होते हैं दिखाओ तो सही। नीचे जाने का रास्ता भी मालूम नहीं है, मिल जाएगा मुझे लगता है। ओ, इधर इतना ऊपर वाटर सप्लाई भी है। ये हम लोग का वहाँ जाना है। पर क्या मतलब बैठने का जगह? ओह गॉड, ऊपर जाने से अच्छा होता है ना? ऊपर पूरा ऊपर ऐसा लग रहा है आसमान से पानी गिर रहा है। इधर क्या है, गुफा है क्या इसमें? हाँ, नीचे जा सकता है ना इधर से? क्या बात हो रही है, क्या बात है। ओशन भी। चलो थोड़ा और ऊपर जाते हैं। आप लोग मेरे पीछे पीछे आ जाओ। वाह वाह, क्या ब्यूटीफुल जगह है। तूफान ही है, लवली नज़ारा। अभी जाने वाले हैं हम लोग वहाँ पे। OnePlus मोबाइल छोटो नहीं आपल्याला होता ना बरो ना बरो हाँ फीचर से। अरे भाई आईफोन ले लाभ नहीं है भाई, जल्दी एंड्रॉइड पसंद है। आईफोन एंड्रॉइड पसंद है। ओह, ओह माय गॉड, एक काम करो चलो, मेरा बहुत
क्या व्यू है, इसके बारे में किसी को बोल नहीं सकता, मगर व्यू बहुत अच्छा है। आई लव द डिमासा, आई लव द प्लेस। चलो आप लोगों को दिखाते हैं और अभी हम लोग शॉर्टकट से बाहर निकलने की तरफ है। देखो इधर से हम लोग को बाइक लेके जाना है अभी। क्या है ओ, टिकट के बारे में थोड़ा आप लोगों को दिखा लेता हूँ। आप लोग वीडियो को स्टॉप करके देख लेंगे। और भैया ऊपर जा रहे हैं बाइक लेके।